हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल। आज हम बनाए जा रहे हैं लेज़र लाइट सिक्योरिटी अलार्म। यह आपको बहुत काम में आएगी। आप डोर में लेज़र लगा के दूसरी साइड ये सर्किट इंस्टॉल कर सकते हैं दीवार पे, तो कोई भी अगर गेट खोलेगा तो अलार्म बजेगा। और कहीं अगर कोई खुली जगह हो, वहाँ पे साइड में आप एक दीवार में ये लेज़र लगा सकते हैं और दूसरी जगह सर्किट इंस्टॉल कर सकते हैं, तो अगर कोई भी बीच में से जाएगा तो अलार्म बजेगा। और अगर आप चाहते हैं कि कोई बर्ड आपके बालकनी में ना आए, तो आप बालकनी के वन साइड में लेज़र इंस्टॉल कर सकते हैं और दूसरी साइड में ये सर्किट इंस्टॉल कर सकते हैं, तो कोई भी बर्ड आएगा तो अलार्म बजेगा और वो बर्ड भाग जाएगा। तो अब हम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं आपको कंपोनेंट्स बता देता हूँ। इसमें हम यूज़ करेंगे IC LM358 और 555 टाइमर IC, पुश बटन, ये BC547 ट्रांजिस्टर, बजर, 3 10K रजिस्टर, फिर ये पॉट 10K पॉट, ये 100 UF कैपेसिटर, 220 ओम रजिस्टर, LDR सेंसर और लेज़र लाइट इसमें मेन है। तो सबसे पहले हम IC से स्टार्ट करते हैं। मैं LM358 आगे लगाता हूँ, जिससे मैं आराम से इसमें लगा पाऊँ LDR सेंसर। अब मैं 555 टाइमर ऐसे लगाता हूँ। तो पहले मैं ट्रांजिस्टर कनेक्ट करता हूँ। तो मैं LM358 की फर्स्ट पिन को 220 ओम रजिस्टर से ट्रांजिस्टर की सेकंड पिन में कनेक्ट करूँगा। फिर अब हम सेकंड पिन के कनेक्शन पे आते हैं। हम उसको पॉट से कनेक्ट करेंगे। पहले मैं पॉट को साइड में कनेक्ट कर देता हूँ। तो पॉट की सेकंड पिन को हमारे LM358 की सेकंड पिन से कनेक्ट करना है। अब हम पॉट के कनेक्शन कर लेते हैं। पॉट को एक साइड से हम नेगेटिव में कनेक्ट करेंगे, एक साइड से पॉजिटिव में। तो अब हमारे पॉट के कनेक्शन हो गए। अब हम थर्ड पिन के कनेक्शन करते हैं। हम थर्ड पिन को 10K रजिस्टर के थ्रू पॉजिटिव में कनेक्ट करेंगे। अब हम थर्ड पिन में LDR सेंसर भी कनेक्ट करेंगे। LDR सेंसर को हम ग्राउंड में कनेक्ट करेंगे थर्ड पिन से। मैंने
एलडीआर सेंसर का मुंह आगे की तरफ रखा है, जिससे मैं आराम से लेजर लाइट से पे टॉर्च लगा। तो अब हम फोर्थ पिन के कनेक्शन करते हैं। फोर्थ पिन को ग्राउंड में कनेक्ट करेंगे। ओके, अब हम एट्थ पिन को कनेक्ट करेंगे पॉजिटिव से। ओके, अब हम NE555 टाइमर के कनेक्शन पे आते हैं। हम फर्स्ट पिन को ग्राउंड में कनेक्ट करेंगे। अब सेकेंड पिन को कनेक्शन पे आते हैं। तो सेकेंड पिन को हम ट्रांजिस्टर की फर्स्ट पिन से कनेक्ट करेंगे। अब हम ट्रांजिस्टर की फर्स्ट पिन को 10 के रजिस्टर के थ्रू पॉजिटिव में कनेक्ट करेंगे। ओके, अब हम थर्ड पिन को बजर में कनेक्ट करेंगे और बजर की नेक्स्ट पिन को हम ग्राउंड में कनेक्ट कर देंगे। फिर इसको ग्राउंड में कनेक्ट करेंगे। अब हमें बजर के कनेक्शन भी हो गए। अब हमें फोर्थ पिन के कनेक्शन में आते हैं। फोर्थ पिन को हम 10 के रजिस्टर के थ्रू पॉजिटिव में कनेक्ट करेंगे। पॉजिटिव फोर्थ पिन, और फोर्थ पिन में से हम पुश बटन को ग्राउंड में कनेक्ट करेंगे। मैंने पुश बटन में वायर्स लगा दिए हैं, क्योंकि अगर ब्रेडबोर्ड में लगाते हैं तो उसको प्रेस करना थोड़ा मुश्किल हो जाता है। अब हम इसको इजीली प्रेस कर सकते हैं। तो अब हम फिफ्थ पिन के कनेक्शन में आते हैं। इसको हम 100 UF कैपेसिटर से ग्राउंड में कनेक्ट करेंगे। अब 8th पिन को हम पॉजिटिव में कनेक्ट करेंगे। तब हम ट्रांजिस्टर की थर्ड पिन को ग्राउंड में कनेक्ट करेंगे। ट्रांजिस्टर की थर्ड पिन में हमेशा ही ग्राउंड में कनेक्ट करनी होती है BC547 की।
ओके, तो फ्रेंड्स अभी मैं पावर सप्लाई कर रहा हूँ। फ्रेंड्स मेरे को लग रहा है बजर में कोई प्रॉब्लम हो गई है, तो मैं एक बार बजर चेंज करके भी देखता हूँ। तो मैं दूसरा बजर कनेक्ट कर लिया है। अब मैं वापस से पावर सप्लाई करता हूँ आपके सामने। अगर अब मैं लेज़र के सामने हाथ ला रहा हूँ तो बजर चल रहा है, और अगर मैं स्विच दबाता हूँ तो ये रुकना चाहिए। हाँ, फिर अब मैं वापस आता है, ये जल गया, और स्विच दबाते ही बंद भी हो जाना चाहिए। मेरे को थोड़ी ज़्यादा देर दबाना पड़ रहा है। तो फ्रेंड्स अगर इसमें लेज़र लाइट नहीं होती है और लेज़र लाइट रहती भी नहीं है, और हम अगर बंद करने की कोशिश करते हैं तो भी ये बंद नहीं होता है, और जब इसमें लेज़र लाइट रहती है और तब बंद करने की कोशिश करते हैं तब ये बंद हो जाता है। 2 मिनट। फ्रेंड्स तो आप इसमें स्विच को कहीं और छुपा के लगाना, जिससे कोई भी अगर चोर आए तो उसको पता ना चले इसको बंद कैसे करना है। अगर डोर किसी ने खोल लिया और लेज़र लाइट अपनी जगह से हट गई तो ये स्विच से भी ये अलार्म बंद नहीं होगा। तो देखो अब मैं स्विच दबा रहा हूँ तो भी बंद नहीं हो रहा। तो फ्रेंड्स मेरे को उम्मीद है कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो मेरा वीडियो लाइक और शेयर करें, और अगर आपको मेरे सारे वीडियो देखने हैं तो सब्सक्राइब भी करें। बाय फ्रेंड्स।